दीदी सुनो ना, एक गेम खेले। कैसी गेम? 1 से 50 के बीच में कोई भी नंबर चूज करो। 5। ठीक है, तो अब 5 दिन तक मैं आपसे बात नहीं करूंगी। अरे ये क्या बात हुई? तुमने मेरे को रूल्स तो बताई नहीं गेम के। मैं नहीं ऐसे खेलता। एक काम करो, दोबारा खेलो। 5 दिन भी मुझसे बात किए बिना नहीं रह सकते। अच्छा ठीक है, फिर से खेलते हैं। 1 से 50 के बीच में नंबर चूज करो। 50। अब 50 दिन तक तुम मुझसे बात नहीं करोगी, ठीक है? बाय बाय।